अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू कहकशां टेक्निकल एसोसिएट्स। आज का हमारा प्रोजेक्ट है डीप फ्रीज़र गैस चार्जिंग। ये डीप फ्रीज़र भी है एंड इसमें फ्रिज भी है। वन साइड पे डीप फ्रीज़र है और वन साइड पे फ्रिज है। डीप फ्रीज़र वाले कंपार्टमेंट में ऊपर की तरफ बहुत सारी बर्फ़ जम रही है। इसका मतलब है गैस की कमी है डीप फ्रीज़र में। अगर आपके डीप फ्रीज़र में भी ऐसा कुछ हो रहा है या तो हमसे रब्ता करें या अपने जो भी मैकेनिक करते हैं उनसे रब्ता करें। टाइम वेस्ट किए बगैर चलते हैं, सीधा इसकी सोल्डिंग करते हैं। फिल्टर इसमें इटली का यूज़ करना है और गैस जो है यूएसए की भरवानी है। इफ़ अगर आप में से किसी का डीप फ्रीज़र, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, डिश वॉशर एंड मैनी मोर एप्लायंसेस, सोल्डिंग वगैरह मुकम्मल प्रॉपर तरीके से करनी है। और सोल्डिंग कंप्लीट करने के बाद इसके कंडेंसर पे जो आप रस्ट देख सकते हैं वो सब इसी हीट से हटाना है हमने। आप देख सकते हैं किस तरह प्रॉपर हीट दिखाकर इसके पाइपों से रस्ट हटाया जा रहा है और कंडेंसर से। देख सकते हैं इसमें कितनी ज़्यादा डस्ट भरी हुई है। अब इसमें डस्ट भरी रह जाएगी तो कूलिंग में फ़र्क आएगा, फिर जो है क्लाइंट नाराज़ होंगे। तो डस्ट निकालना बहुत ज़रूरी है। तो चेक करें इसमें कितनी मट्टी है। अभी हमने ब्लोर स्टार्ट ही करा था और अंदर सारी उनके घर में मट्टी हो गई। फिर हमने इसको फॉरवर्ड किया कि अंदर से बाहर निकाल के ले जाके इसको प्रॉपर रोलर मारे। एंड नाउ अब आप लुक चेक करिएगा लास्ट में कितना साफ़ सुथरा हो जाएगा ये और वेरी क्लीन। अच्छा, इसको क्लीन करने के बाद जो टेम्परेचर आएगा वो बहुत ज़बरदस्त आएगा, जिसमें क्लाइंट भी सेटिस्फाई होगा और हम भी जल्दी फ्री हो जाएंगे। आप देख सकते हैं इसमें कितनी मट्टी थी और प्रॉपर जो है इसकी सर्विस करना बहुत ज़रूरी था। स्टेप सोल्डिंग जो करी थी उसको लीक चेक करना है हमने। लीक प्रॉपर तरीके से चेक करना है और कंडेंसर के भी सारे पाइप लीक चेक करने हैं। आप वीडियो में देख सकते हैं कहीं से माइनर भी कोई लीक नहीं है और हर किसी ने प्रॉपर चेक करना है। माइनर भी लीक होगा तो 1-1.5 हफ्ते में गैस निकल जाएगी। लीक चेक करने के बाद इसको वैक्यूम करना है। वैक्यूम करने के बाद जो है हमने इसमें गैस डाली और फ्रिज का जो टेम्परेचर बहुत ज़बरदस्त आया। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।